दोस्तों कैसे हैं आप सभी। आई होप कि आप बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमारे सामने एक सिन्नी फ़ैन रखा हुआ है जिसको हम टेबल फ़ैन बोलते हैं। तो हम बता दें ये सिन्नी फ़ैन का डुप्लीकेट है और तो ये 24 लाट का फ़ैन है। और हम बता दें कि ये हमारे कस्टमर लाए हैं तो इसमें करंट उतर रहा है दोस्तों। तो इसमें करंट क्यों उतर रहा है हम आपको बता दें कि ये जहाँ पहले बंधाए थे इसका मोटर, तो वहाँ पे मैकेनिक ने दो गलतियाँ कर दी हैं जिसको हम आपको वीडियो के अंदर बताएंगे। तो यहाँ पे आप ध्यान से देख सकते हैं कि जब हम इसमें इसका बैक कवर लगाते हैं तो ये जो कॉइल होता है तो देख सकते हैं इसके बॉडी पे टच हो रहा है जिसके कारण इसमें करंट उतर रहा है। तो दोस्तों ये करंट क्यों उतर रहा है हम आपको बता दें कि ये जो कॉइल होती है इसको बड़ा कर दिया है उसने। और भी एक गलती की है कि दोस्तों हम यहाँ पे दिखा सकते हैं जैसे कि ये जो कनेक्शन होता है हमारा ये बैक की साइड में रहना चाहिए, आप लोग भी जानते होंगे, पर मैकेनिक ने फ्रंट साइड में लगा दिया है। तो चलिए हम इसको सुधार करते हैं। इसका कनेक्शन को हम बैक साइड में लगा के और जो करंट उतरता है उसमें हम कॉटन टेप लगा के इसको ठीक कर देते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं और हमारी वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और साथ में शेयर करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए। तो दोस्तों हम आपको बता दें कि ये कॉटन टेप है जिसको जैसा कि हम इसको डॉक्टर टेप भी बोल सकते हैं। तो इसी का उपयोग करके हम इसमें सिलाई करेंगे। तो वीडियो पे बने रहिए और देखिए हम इसकी रिपेयरिंग कैसे करते हैं और इसका कनेक्शन उल्टा है तो हम इसको सीधा कैसे करेंगे। जो कि फ्रंट साइड में है तो हम इसको बैक साइड में करेंगे। तो देखिए हम क्या कर रहे हैं। तो ये जो कॉटन टेप है हम इसको इस तरह से पहले इसमें चिपका कर और इसको सिलाई करेंगे। तो सिलाई जो वायर होती है इस वायर की मदद से हमने धागे को बांध लिया है और जिसके द्वारा हम इसकी सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए इस पर करंट उतर रहा है तो इसकी सिलाई हम किस प्रकार से करें ताकि इस पर करंट ना आए। तो आप ध्यान से वीडियो को देखिए। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा ये कंप्लीट हो चुका है और हम इसका कनेक्शन जो है इसको सीधा करेंगे। ये फ्रंट की साइड में इसका कनेक्शन चला गया है तब इसको हम बैक साइड करेंगे। तो चलिए हम उसको भी जल्दी से कर लेते हैं। तो इसके लिए हमें पहले तब ध्यान रखिए दोस्तों हम इस बार भी इसमें कॉटन टेप लगाएंगे ताकि ये बैक साइड जाएगा तो पे करंट ना उतरे। इसका जो कनेक्शन है ये पीछे की तरफ जाएगा तो इस पे भी हम कॉटन टेप लगा लेते हैं ताकि इसमें करंट की प्राप्ति ना हो। तो चलिए हम इसमें भी फटाफट से कॉटन टेप का इस्तेमाल कर लेते हैं। ये जो हमारा कनेक्शन है ये फ्रंट की साइड में है तो इसको हम बैक साइड में कैसे डालेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक होल दिख रहा है, ये यहाँ पे होल है साइड में। तो यहाँ से हम इसको पीछे की तरफ डाल देंगे इस वायर को। तो चलिए हम इसको फटाफट से कर लेते हैं। तो हमने उस होल के माध्यम से
इस कनेक्शन को पीछे की साइड डाल दिए और डाल के फिर इसको बनाते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमने इसका कनेक्शन को बैक साइड में निकाल दिए हैं और फ्रंट साइड में बिल्कुल भी नहीं है, फ्रंट साइड में। तो और हम यहाँ पे कॉटन टेप भी मार दिए हैं और ये साइड में भी कॉटन टेप मार दिए हैं। तो चलिए हम इसका कनेक्शन कर लेते हैं फटाफट से और इसका जो बैक पैनल है वो भी लगा लेते हैं। तो जैसा कि देख सकते हैं दोस्तों, हमने इस पर पंखुड़ी सेट कर लिए हैं और हम यहाँ पे अभी हम अपने सीरीज बोर्ड से अभी चेक करेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने कंडेंसर पर अभी मेन कनेक्शन पे हम इसको टच कर रहे हैं और देखते हैं हमारा बाहर करंट आ रहा है कि नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि बिल्कुल भी करंट नहीं आ रहा है। तो हम इसको चालू भी करके दिखाएंगे। तो अभी हम इसको मेन कनेक्शन पे कर लिए हैं और वाव, तो हवा लेना तो थोड़ा बनता है दोस्तों, क्योंकि बहुत गर्मी है। वाव वाह भाई वाह, कितनी अच्छी, कितनी स्पीड चल रही है हमारी फ़ैन और पूरी तरह से ठीक हो चुका है। तो देख सकते हैं आप घर बैठे बिल्कुल भी ये ईज़ी तरीके से इसको रिपेयर कर सकते हैं। तो वीडियो यदि हमारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिए दोस्तों।